patient. She ट्वेंटी okay. She is फाइव ईयर्स ओल्ड पेशेंट. Gravida 6 para 5. Last childbirth 15 months back. Now presented with a postcoital bleeding and gestational amenorrhea of 16 weeks. And Gestational amenorrhea of 16 weeks. 15 weeks. 16, 16 hafte. ठीक है 16 वीक्स. ठीक है. Yes, ma'am. And on examination, there is 3 cm growth. पोस्ट क्वार्टल ब्लीडिंग कब से है इसको? Since the last 6 months. ओके हाँ And जी. on examination, patient has 2 to 3 cm growth over the cervix. हाँ And biopsy report shows squamous cell carcinoma of the cervix. ये इसका होल सिनेरियो है. Yes, ma'am. ठीक है चले. ये आपका सिनेरियो है जो कि आपको एग्जाम में मिला. ये इतना सा सिनेरियो. तो हम इसको अपने ट्रेडिशनल रूटीन तरीके से चलते हैं. इसमें रेलिवेंट इंफॉर्मेशन यू नीड फर्दर, उसमें आपको आगे उसका प्लान बनाने के लिए जो कौन सी और रेलिवेंट इंफॉर्मेशन चाहिए. ओके मैम, आई विल इंट्रोड्यूस माय सेल्फ टू द पेशेंट, टेक इंट्रोडक्शन, कंफर्म द डिटेल्स फ्रॉम द पेशेंट, आस्क अ कंसर्न आफ्टर सेटिंग ऑफ एन एजेंडा, देन आई विल आस्क डिटेल हिस्ट्री फ्रॉम दिस पेशेंट, सिंस हाउ लॉन्ग शी इज ब्लीडिंग, इधर इधर इट इज अ फर्स्ट एपिसोड और शी आल्सो हैड द प्रीवियस एपिसोड्स, इधर इट इज प्रोवोक्ड और अनप्रोवोक्ड, और इधर इट इज पेनफुल एंड पेनफुल, व्हाट इज द अमाउंट एंड द कलर, इधर इट इज इंक्रीजिंग सिंस द लास्ट 6 मंथ्स और इट इज ऑफ द सेम, इधर इट इज ऑफ द सेम अमाउंट, इधर इट इज मिक्स्ड विद एनी एबनॉर्मल फॉल्स स्वेलिंग डिस्चार्ज, और रिगार्डिंग द ब्लीडिंग, डज दिस पेशेंट हैव एनी हिस्ट्री ऑफ शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, इजी फेटिगेबिलिटी और पल्पिटेशन, एनी हिस्ट्री ऑफ माउथ डाउन बिलो डज दिस पेशेंट हैव, एंड एनी हिस्ट्री ऑफ चेंज इन हर बाउल एंड ब्लैडर हैबिट्स, रिगार्डिंग हर सर्वाइकल स्मियर्स, एनी ह्यूमन पेपिलोमा वायरस वैक्सीनेशन, एंड एनी पेन ड्यूरिंग क्वाइटस और ड्यूरिंग और एट द टाइम ऑफ बिफोर हर प्रेगनेंसी, एनी हिस्ट्री ऑफ डिस्मिनोरिया. Okay, and after this, I will also ask this patient any history of weight loss of appetite or bony pains, and then I will ask this patient, does this patient have any history of recurrent vaginal infection or any history of frequency urgency dysuria complaints, any history of blood thinning agent she has ever received, as this patient has history of postpartum bleeding plus change in her bowel and bladder habits plus weight loss and loss of appetite, so I will further proceed regarding the risk factor that includes the patient age of menarche, age she got married and her parity, either it Dr. is Sara, please thoda slow please. Okay, thoda slow please. Hello, but time save karne ke liye shayad thodi si speed hai, lekin sahi baat hai ki isko is speed se bataye ki sunne wala register karta jaye. Okay ma'am, now I'm asking about the risk factors regarding the patient age of menarche, age she got married, her parity, either it is the first marriage of both couples, and also I want to know that either they have ever practiced any contraception in the form of barrier, the patient any medical comorbidity in the form of diabetes, or she has ever practiced, she has ever used any immunosuppressant medication, regarding the patient's history of smoking and her socioeconomic status, the patient current pregnancy details, either it has her planned and spontaneous pregnancy, her last menstrual period, thus is the patient sure of her dates, any visit to a doctor in her current pregnancy, where she has visited a doctor, her she has where her blood pressure was checked, baseline blood investigation was done, and ultrasound screen was done, any complication in her current pregnancy. I will ask the details regarding her previous pregnancies, that what about the mode of delivery, antenatal, intrapartum, postpartum complications, the patient wish for further fertility, and then regarding the patient medical comorbidity, any drug allergy, currently she has she's using any medication or any treatment she has received for this current complaint, patient previous surgeries, patient family history of medical comorbidity, deep venous thrombosis or malignancies, patient her BMI, blood group, blood transfusion, and her support at home. After this, I will ask this patient if she want to add something else, she can. अच्छा ये तो, आपकी हिस्ट्री हिस्ट्री है. yes, अगर मैं ये कहूँ सारा के हिस्ट्री इज टू लॉन्ग, विल यू एग्री विद दिस? मैम जो चीज छोड़ते हैं पता चलता है वही चीज इम्पोर्टेंट है. अच्छा ये भी सही है, लेकिन लेकिन देखो रेलिवेंट इंफॉर्मेशन जो हम हर दफा ये बात शायद करते हैं इस पे, कि रेलिवेंट इंफॉर्मेशन का मतलब ये है कि जो सिनेरियो आपको दिया हुआ है पर्टेनिंग टू दैट पर्टिकुलर सिनेरियो. ठीक है, रिस्क फैक्टर आपने पूछ लिए, इट्स ओके.
बाकी उसमें देखो, जब एक डिजीज प्रेगनेंसी के साथ एक डिजीज होती है तो उसमें उसके रिस्क फैक्टर आप देखते हैं, यानी कॉजेज वगैरह, कॉजेज या रिस्क फैक्टर। और ये दूसरा चीज ये कि उस डिजीज से रिलेटेड साइन सिम्टम, उस डिजीज से रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस, उस डिजीज से रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन एंड ट्रीटमेंट एंड द प्रेगनेंसी इटसेल्फ। कैन वी समराइज इट फर्दर इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ, अगर मैं इसको कहूँ कि थोड़ा सा समराइज कर दें, बिकॉज यू टुक ऑलमोस्ट 4 मिनट्स, जो टाइम मैंने इसमें काउंट किया है वो 4 मिनट्स आपको लगे सिर्फ हिस्ट्री बताने में। अगर मैं इसको कहूँ इसमें, अगर मैं ये कहूँ कि इसको थोड़ा सा मजीद ब्रीफ कर दें, क्योंकि देखो अगर अभी तो रेलिवेंट इंफॉर्मेशन में आपका अभी एग्जामिनेशन फाइंडिंग्स भी आनी है, अभी आपके इन्वेस्टिगेशंस भी आएंगी, बाकी डिस्कशन तो उसके अलावा है। लेकिन अगर 4 मिनट आप सिर्फ हिस्ट्री की रेलिवेंट इंफॉर्मेशन पे लगा दोगे तो शायद मुश्किल हो जाए। मैं फिर इसको थोड़ा सा मजीद शॉर्ट करके बता दूं हिस्ट्री को। बिल्कुल, इसको शॉर्ट करके बताएं। बेसिकली दिस इज योर रिहर्सल। Okay, madam. I would like to know the details regarding her bleeding. Either it is provoked, unprovoked, painful, painless. Amount, color, associated with general discharge. Any history of cervical smears, HPV vaccination, change in her bowel and bladder habits, weight loss, loss of appetite, and the bony pains. The risk factor, patient age of menarche, age she got married, her either it is a first marriage of the both couples, have they ever practiced contraception in the form of barrier, any history of diabetes or immunosuppressant medication, smoking, and socioeconomic history. Current pregnancy details regarding the patient, any either she is sure of her dates, any dating scan has been done in her current pregnancy, the patient previous pregnancies, mode of delivery, and her wish for fertility, the patient medical comorbidity, drug allergy, any treatment received up to now, previous surgeries in the past, and the family history of malignancies, medical comorbidities, DVT, patient history of patient BMI, blood group, blood transfusion and support. तो आप सही? लेकिन इसके बाकी जो रिस्क फैक्टर हैं वो आपने शायद इसमें से माइनस कर दिए, वो उसको भी अगर थोड़ा सा बता दें तो ठीक है। लेकिन ओवरऑल जो हिस्ट्री ऑफ एनी इन्वेस्टिगेशन, हिस्ट्री ऑफ एनी ट्रीटमेंट टेकन सो फार, एंड स्पेशली जो पोस्ट कॉटल ब्लीडिंग इसकी है फॉर लास्ट 6 मंथ्स, उसमें क्योंकि देखो प्रोवोक्ड और अनप्रोवोक्ड का मतलब है कि पोस्ट क्वार्टर ब्लीडिंग इज अ प्रोवोक्ड ब्लीडिंग, तो उसमें ये ऑलरेडी हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है। लेकिन इस इंफॉर्मेशन के अलावा जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, वेजाइनल डिस्चार्ज इज डेफिनेटली अनदर थिंग टू बी एडेड इन हिस्ट्री जो आपने पूछा, लेकिन उसमें प्रोवोक्ड ब्लीडिंग हमें पता है, जो ऑलरेडी इंफॉर्मेशन दी हुई होती है आप उससे हट के फिर दूसरी चीजें बता रही होती है। रिगार्डिंग कन्फर्मेशन ऑफ द प्रेगनेंसी, श्योर ऑफ डेट्स है या नहीं है, या अर्ली डेटिंग स्कैन है, ऑलरेडी हमें बताया गया कि इट्स 16 वीक्स प्रेगनेंसी, तो लेकिन ये कि इसमें आप रिकन्फर्म करोगे, बस सिंपल एज दैट, यानी आपने उसको इंफॉर्मेशन को थोड़ा सा इकट्ठा कर दिया, तो ये चीज होगी। इसके अलावा जो बाकी जो ब्लीडिंग से रिलेटेड है उसमें रिस्क फैक्टर पूछने बड़े जरूरी हैं, एंड दैट बिकॉज शी इज पैरा 5 एंड शी इज जस्ट 25 ईयर्स ओल्ड, तो उसकी मैरिज जो है वो कब हुई, उसकी जो ड्यूरेशन ऑफ मैरिज है वो चीज एक इम्पॉर्टेंट है, दैट इज अनदर रिस्क फैक्टर। और इसके अलावा स्मोकिंग इज यूजुअली नॉट अवर कॉमन सोसाइटी कल्चर, लेकिन फिर भी आप इसमें पूछ लें क्योंकि दैट इज अ रिस्क फैक्टर। इम्यूनो सप्रेशन या रिकरेंट इन्फेक्शन, ये वो चीजें हैं जो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और कॉन्ट्रासेप्शन उसने प्रैक्टिस की है या नहीं की है, ये प्रेगनेंसी प्लान्ड थी अनप्लान्ड थी, देन दैट इज अनदर थिंग टू बी आस्क्ड इन द हिस्ट्री। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको हिस्ट्री प्रोवाइड नहीं करती, जो उसका सिनेरियो है वो प्रोवाइड नहीं करता, तो आपने एडिशनली उसने पूछना है, क्योंकि ये आपकी फर्दर इवैल्यूएशन और प्लान ऑफ मैनेजमेंट में डिसाइड करने में हेल्प करेगी। एंड एज शी इज पैरा फाइव एंड नाउ शी इज गोइंग टू बी पैरा 6, तो इस वजह से इसकी पैरिटी और इसमें बाकी चीजें भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें पेशेंट ने पहले कॉन्ट्रासेप्शन की या नहीं की, कितना को उसको एडहेयर किया, ये आपने आगे चल के उसकी मैनेजमेंट प्लान में ये चीज एक इम्पोर्टेंट पॉइंट होगा डिस्कशन के लिए कि इसमें हम कॉन्ट्रासेप्शन फर्दर क्या करेंगे। अव्वल तो इसमें कॉन्ट्रासेप्शन से रिलेटेड चीज इसकी कंडीशन के हिसाब से अब इतनी वैलिड रहती भी नहीं है, क्योंकि जो आपने हमें फाइंडिंग्स बताई हैं उसमें तो हमने वी हैव टू बेसिकली गो फॉर अ फाइनल सॉल्यूशन ऑफ दैट प्रॉब्लम बिकॉज इट इज अ डायग्नोस्ड केस ऑफ स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा, तो उसमें कॉन्ट्रासेप्शन से जो रिलेटेड है फर्दर डिस्कशन में वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं रह जाता।
हाउएवर अगर ये सिर्फ स्क्रीनिंग से रिलेटेड होता तो फिर हम इसमें कंसिडर करते। अब हमें आते हैं इसकी रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन ऑन एग्जामिनेशन। तो लेकिन ये जो आपने समराइज करके बताया दैट इज मोर एक्सेप्टेबल कि ये इतना ही मुख्तसर आपने, आप ज्यादा से ज्यादा 2 मिनट आप इस पे ले लें, लेकिन इससे ज्यादा नहीं। चलिए अब हमें इसकी एग्जामिनेशन फाइंडिंग्स पे जरा कर बता दें। ओके मैडम, आई वुड लाइक टू एग्जामिन दिस पेशेंट। आई वांट हर बीएमआई, जनरल लुक, हर बीपी, पल्स, रेस्पिरेटरी रेट, टेंपरेचर, एनीमिया, जॉन्डिस, सर्वाइकल लिम्फ नोड्स, थायराइड एनलार्जमेंट। इफ द पेशेंट हैज साइंस ऑफ एनीमिया एज वेल, आई विल आल्सो लुक फॉर जेवीपी एंड कार्डिक, अदरवाइज नो नीड। आई विल डू हर चेस्ट एग्जामिनेशन, ब्रेस्ट, एब्डोमिनल एग्जामिनेशन टू लुक फॉर एनी टेंडरनेस, मास, विज़ेरोमेगैली, एसआईटीज। आल्सो स्पेसिफिकली आई विल लुक फॉर फंडल हाइट, इधर इट इज कोरेस्पॉन्डिंग टू द जेस्टेशनल एज, एंड देन आई विल सी हर, आई विल डू हर लोकल एग्जामिनेशन टू लुक फॉर स्किन चेंजेस, एरिडीमा, विज़ेरिकल्स, अल्सरेशन, ब्लीडिंग, डिस्चार्ज। पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन टू लुक फॉर लोकल एग्जामिनेशन, दोबारा जरा रिपीट करें। मैडम, लोकल एग्जामिनेशन आई वांट टू सी स्किन चेंजेस, एनी अल्सरेशन, विज़ेरिकल्स, एरिडीमा, और एनी, एंड देन आई विल लुक फॉर प्रेजेंस ऑफ एनी एब्नॉर्मल ब्लीडिंग एंड डिस्चार्ज एट द टाइम ऑफ एग्जामिनेशन ऑन इंस्पेक्शन, एंड देन आई विल डू पर स्पेकुलम एग्जामिनेशन, सर्वाइकल स्टेटस टू लुक फॉर एनी पॉलिप, एक्ट्रोपियन, एनी ग्रोथ और सर्विसाइटिस। After this, I will do her investigations. Among the investigation, I want her complete blood picture with date showing hemoglobin, TLC count, platelet count. Examination आपका complete हो गया इसपे? Perspeculum का bimanual में हमने इसकी just वो देखनी है fundal, वो bimanual पे adnexal masses और any tenderness. Adnexal masses और 16 weeks की pregnancy है. मैम इसको मैं चीज समझ नहीं आ रहा था, मैं इसको बाइमैनुअल करूं 16 वीक्स प्रेगनेंसी को, वो पर एब्डोमिनली पता चल चुकी है। बाइमैनुअल आप क्यों करना चाहती हो इसमें? इस बाइमैनुअल में से क्या इंफॉर्मेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है? मैम बाइमैनुअल देखना चाह रही हूं कि उसकी कोई एडिनेक्टा में फुलनेस तो नहीं है, कोई मास या टेंडरनेस तो नहीं है। मैम पैरामीट्रियम और वेजाइनल वॉल देखेंगे ना, उससे आपको क्या एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिलेगी बाय डूइंग बाइमैनुअल? To look for any adnexal masses. Staging में help होगी. Parametrium और vaginal wall. In the presence of a 16-week size uterus, do you think it will really help in the staging? मैम staging तो बाद में उसका EUA कर लेंगे। तो इस वक्त जो बायमैनुअल है, जो आप बगैर एनेस्थीसिया के एक ओपीडी में आप कर रहे हैं, उसमें बायमैनुअल का क्या लॉजिक है? उसमें आपने लोकल एग्जामिनेशन किया, स्पेकुलम एग्जामिनेशन किया, जिसपे आपको ये सारी चीजें पता चल गई, उसकी सारी अपीयरेंस कैसी है, मैस कैसा है, उसका साइज कैसा है, उसकी साइट क्या है, ठीक है उसमें, और इज इट लिमिटेड टू द सर्विक्स और या फिर उसकी कोई, ये है आपका जो विजुअल एग्जामिनेशन पे होगा ऑन स्पेकुलम एग्जामिनेशन। बट व्हाट यू वांट टू नो ऑन डिजिटल या बाय मैनुअल पेल्विक एग्जामिनेशन पे विद द 16 वीक साइज यूट्रस एंड आर कैन यू डिटेक्ट एनी एडनेक्सल मैस एंड यू कैन अप्रिशिएट इट? मैम इट विल बी डिफिकल्ट एंड सेकेंडली इट मे बी फॉर द यूट्राइन फिक्सिटी। क्या हमें उससे थोड़ा सा स्पेकुलम से अंदाजा नहीं हो जाएगा? यस मैम हो जाएगा, ठीक है, लेकिन बाय मैनुअल करना इसमें इस वक्त जरूरी नहीं है जबकि आप ओपीडी में कर रहे हैं। बेसिकली यू विल नॉट गेन एनीथिंग। जो स्टेजिंग प्रोसेस से रिलेटेड जो इसका एग्जामिनेशन है बाय मैनुअल एग्जामिनेशन, वो हम इस तरह से ओपीडी में नहीं कर रहे होते क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा फॉल्स पॉजिटिव्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें स्पेकुलम एग्जामिनेशन की हद तक आप रहोगे, डेफिनेटली आपने फंडल हाइट उसमें देखनी है, आप फीटल हार्ट रेट को कंफर्म करोगे, कर सकते हो, ठीक है, और जाहिर है अगर नहीं तो फिर उसमें अल्ट्रासाउंड तो हमारे पास है, ये एक ऑप्शन। ओके व्हाट एल्स मैम? ऑन एग्जामिनेशन, हाँ एग्जामिनेशन की मैं बात कर रही हूँ। एग्जामिनेशन पे बस यहीं पे खत्म हो गया। हाँ और पेडल एडिमा वाला देख लेंगे, एनी वेरी एनी स्वेलिंग इन लेग्स और एनी पेडल एडिमा।
अच्छा, और कोई इनग्वाइनल लिम्फ नोड्स वगैरह देखने की जरूरत है? यस मैम, देखने अभी को देखेंगे। यस मैम, इनग्वाइनल लिम्फ नोड्स का एग्जामिनेशन करना है। तो बेटा, इनग्वाइनल लिम्फ नोड एक मैस जो आप मुझे बता रहे हो कि 2 to 3 centimeter है, तो लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट जो क्लिनिकली पैल्पेबल, जरूरी नहीं होता कि जो सब सेंटीमीटर है वो हमें क्लिनिकली पैल्पेबल नहीं होती, एंड स्पेशली द डीप लिम्फ नोड्स आर नॉट पैल्पेबल एट ऑल, लेकिन एटलीस्ट वी जस्ट टू कम्प्लीट द एग्जामिनेशन हम उसमें एक सुपरफिशियल जो इनग्वाइनल लिम्फ नोड्स होती है वो तो हम फील कर सकते हैं ना। Now coming to the investigations, इसमें जो ऑडियंस है वो अगर कुछ और ऐड करना चाहें या इन्होंने कुछ एक्स्ट्रा चीज बताई हो ऑन एग्जामिनेशन तो दे कैन शेयर देयर व्यूज। मैम, प्लेसेंटल लोकलाइजेशन का हम पूछेंगे इन्वेस्टिगेशन, मतलब इसको करेंगे कि बहुत इस वक्त जरूरत नहीं है, वो हम अल्ट्रासाउंड पे सब कुछ देख लेंगे। लोकल एग्जामिनेशन की हद तक इज एक्सेप्टेबल, लोकल एग्जामिनेशन से प्लेसेंटा लो लाइंग भी होगा तो उसे कुछ फर्क नहीं पड़ता, एंड प्रीवियसली शी हैड ऑल नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरीज, ऐसा ही है ना सारा? यस मैम। हाँ ठीक है, तो उसमें प्लेसेंटल लोकलाइजेशन तो देखो एक अल्ट्रासाउंड की फाइंडिंग है ना, वो एग्जामिनेशन की फाइंडिंग्स तो नहीं है। आप अगर आपका ये ख्याल है कि प्लेसेंटा को लोकेट करके फिर हम पेल्विक करें तो वो चीज एप्लीकेबल उस तरह से नहीं है, क्योंकि हमने अपने आप को रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है टुवर्ड्स स्पेकुलम एग्जामिनेशन नाउ, और फंडल हाइट हमने देखी एब्डोमिनल एग्जामिनेशन पे, हम और मजीद फर्दर अभी कुछ नहीं कर रहे। तो बाकी जो हमने अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाना है एवरीथिंग, और मैडम कोई आंसर मिलेगा तो फिर बायोप्सी का भी बोलेंगे कि उसी वक्त बायोप्सी ले लेंगे। दिस इज अ डायग्नोस्ड केस ऑफ स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा, आपको सिनेरियो में ये दिया हुआ है। ठीक है, डायग्नोस्ड मीन डायग्नोस्ड ऑन बायोप्सी। ठीक है मैम, हम अभी फर्ज किया ये ऐसा सिनेरियो ये होता कि इसमें एक सर्वाइकल ग्रोथ है जो कि 2 to 3 centimeter इन साइज है, बस इतना सा होता तो डेफिनेटली फिर हमने जीरो लेवल से लेकर चीजें चलनी थी। एंड अगेन ऑन बायोप्सी, हम स्पेकुलम पे तो नहीं कर रहे होते ना, बायोप्सी के लिए तो बिल्कुल जो है वो डिफरेंट चीज आ जाएगी। ठीक है, तो मैम इम्प्रेशन यही रखे ना मैम, हमने लाइक हम कहेंगे कि डू नॉट डू बायोमेडिकल एग्जामिनेशन, हम सीए सर्विक्स में हमने प्रेफर कर रहे हैं क्योंकि देखो ना करें हम सिर्फ स्टेजिंग के लिए स्टेजिंग के लिए अमूमन 16 हफ्ते के बाद आप पैरामीट्रियम पे, पैरामीट्रियल टिश्यूज पे बहुत ज्यादा कमेंट नहीं कर सकते 16 हफ्ते की प्रेगनेंसी के बाद, क्योंकि उसमें वो ऑलमोस्ट उसकी सारी जो फीलिंग ऑफ पाउच ऑफ डगलस ये सब चीजें हैं वो उसको इंटरप्ट कर सकती हैं, उसमें उसकी फॉल्स पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चीजों का रिस्क होता है। तो इसलिए हमने इस पे कम अज कम जो ओपीडी में एग्जामिनेशन है उस पे तो इसका बिल्कुल भी कोई लॉजिक नहीं बनता। हाउएवर ऑन एग्जामिनेशन अंडर एनेस्थीजिया, अगर आप वो करना चाहें ऐसा केस जिसमें बायोप्सी नहीं ली गई, जिसमें उस मैस की नेचर हमें नहीं पता, लेकिन आपने जो है वो उसको उसको सपोज आपने उसको बिल्कुल जीरो लेवल से उसको स्टेज करना, तो स्टेजिंग का एक प्रोसेस EUA भी है। अगर EUA ड्यू टू एडवांस्ड प्रेगनेंसी उसमें आपको बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा तो एटलीस्ट आप बायोप्सी ले रहे होते हो अंडर एनेस्थीसिया। बायोप्सी का भी एक तरीका एकार होता है लेने का कि हमने बायोप्सी कहाँ कहाँ से लेनी है, कितनी लेनी है और क्या किस तरह से लेनी है, ये सारी चीजें अपनी जगह है। लेकिन एक ऐसा पेशेंट जिसमें डायग्नोस्ड केस है सर्वाइकल सीए का और उसमें 2 to 3 centimeter का मैस था जो सर्वाइकल जो स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा डायग्नोस्ड हो गया ऑन बायोप्सी, वहां पे इन सारी चीजों को हम बाईपास कर रहे हैं, फिर हम उसके डायग्नोसिस पे नहीं जाएंगे, हम डायग्नोस्टिक डिटेल को बाईपास करेंगे। ये तो आपकी स्किल है कि जिस स्टेज तक आपको सिनेरियो दे दिया गया आपने उस स्टेज से फिर पीछे नहीं जाना, आपने उस स्टेज से फिर आगे चलना है। यानी ये एक डायग्नोस्ड केस है, रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन ने जरूरी नहीं होता कि किताब के मुताबिक आप पूरी लिस्ट बता दें कि अब मैं इसका EUA करूंगी, अब मैं इस EUA की से के अलावा मैंने इसकी बायोप्सी लेनी है या स्मेयर लेना है या मैंने कॉल्पोस्कोपी करनी है, ये सब चीजें उस वक्त हैं जब वो डायग्नोज ना हो। तो एक डायग्नोस्ड केस में अब इसमें बायोप्सी पे डायग्नोज हो गया हमें, लेकिन ये नहीं पता कि ये स्टेज क्या है, तो स्टेजिंग का हम सारा से पूछेंगे कि स्टेजिंग के लिए फिर क्या ये स्टेजिंग इसकी हुई हुई है या नहीं हुई हुई। इसमें ये भी हो सकता था कि जो बिल्कुल पॉसिबल होता है बाज दफा कि आपको वो बता देते कि ये स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा डायग्नोज हुआ हुआ है, 2 to 3 centimeter इसका मैस था और इसके अलावा उसपे कुछ चीजें ऐड कर दी जाए अकॉर्डिंग टू अ पर्टिकुलर स्टेज, यानी उस स्टेज के मुताबिक
उसकी कुछ और एडिशनल फाइंडिंग्स जो ईयूए पे होती हैं या किसी इन्वेस्टिगेशंस पे होती हैं, उस स्टेज के हिसाब से फर्ज किया, मैं कहूँ कि इसको 2A उन्होंने बनाना है, तो 2A में जाहिर है स्टेज 2 में तो फिर वेजाइनल इन्वॉल्वमेंट आ जाती है, उसमें एक अनडिफाइंड या वेग सी वेजाइनल लीगन हो सकता है, अपर फॉर्निक्स में वो बता दें कि उसमें एक लीगन वेजाइनल लीगन भी है, तो फिर वो उसमें ये सवाल खुद से ही एग्जामिनर पूछ सकता है कि अच्छा आपके हिसाब से ये वाली जो फाइंडिंग्स है इसमें क्या स्टेज बनती है, ये एक एक तरीका है पूछने का। या फिर ये कि अब ये जहां तक सिनेरियो हमें सारा ने बताया इसी सिनेरियो से आगे हम चलेंगे और अब हम ये पूछेंगे कि अब इसकी स्टेज जो है स्टेजिंग करने के लिए आप क्या फर्दर करेंगे, तो वो स्टेजिंग प्रोसेस डिस्कस हो जाएगा। तो ये एक ही सिनेरियो जो है उसको कई मुख्तलिफ तरीकों से एग्जाम में प्रेजेंट किया जा सकता है, जो आपके टॉक्स के हिसाब से जो पैटर्न बनता है उसमें। ठीक है, तो अब हम इन्वेस्टिगेशन पे आ जाते हैं। इन्वेस्टिगेशन बताइए मैम। मैम आई वुड लाइक टू नो अबाउट द कंप्लीट ब्लड पिक्चर। स्टिल वी आर ऑन रेलेवेंट इंफॉर्मेशन। Yes, ma'am. I want her complete blood picture, video showing hemoglobin, TLC count, platelet count, blood baseline भी बोल दो तो काफी है। बहुत सारी चीजें जो है ना, बेसलाइन जो है वो, अब बेसलाइन की अगर कोई मजीद डिसेक्शन करना चाहे तो वो एक और बात है, लेकिन बेसलाइन इन्वेस्टिगेशन में 4-5 जो आती हैं वो everyone knows it के इसमें सीबीसी है, कंप्लीट यूरिन है, ब्लड शुगर प्रोफाइल है, ब्लड ग्रुप एनआरएच फैक्टर है, वायरल स्क्रीनिंग है, दीज आर द बेसलाइन जो हम 100% हर ऑप्स और गायनी के पेशेंट में कर रहे होते हैं इरेस्पेक्टिव ऑफ द कंडीशन। उसके बाद एडिशनल होती हैं जो अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन ऑफ द केस होती हैं। तो बेसलाइन इन्वेस्टिगेशन और जी सर चेक इन्वेस्टिगेशन सर अल्ट्रासाउंड एब्डोमिन एंड पेल्विस, अल्ट्रासाउंड केयूवी टू लुक फॉर द स्टेटस ऑफ द रीनल किडनी यूरेटर एंड ब्लैडर, एंड आल्सो आई वांट टू नो अबाउट हर एक्सरे चेस्ट एंड एमआरआई ऑफ द पेल्विस एंड एब्डोमिन टू स्टेज द डिजीज एंड प्री एनेस्थीसिया फिटनेस इन ऑर्डर टू एग्जामिन हर चेस्ट और एमआरआई कहां का एमआरआई पेल्विस पेल्विस अच्छा और and I want to know about the pre-anesthesia fitness to look for for examination under anesthesia. तो बस investigation खत्म। मैम biopsy report मेरे पास आ चुकी है, उसे further counsel करने हैं, बाकी ultrasound, X-ray, MRI। अबे X-ray chest और MRI pelvis जो है इसका क्या role है? ये आप क्यों करवाना चाह रहे हो? मैडम in order to stage the disease. इससे कैसे पता चलेगा स्टेजिंग ऑफ द डिजीज? इज एक्सरे चेस्ट मैंडेटरी? इज एक्सरे चेस्ट मैंडेटरी? अगर पेशेंट ने कोई आपको हिस्ट्री ऐसी नहीं दी स्पेसिफिक टू डिफरेंट टारगेट ऑर्गन्स, तो क्या फिर भी एक्सरे चेस्ट एज प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन आप करवाओगे? इसमें जरूरी है तो करवा भी सकते हैं, लेकिन इसमें कितना कुछ जरूरी है? तो इसके लिए एक्सरे चेस्ट हमारे पास नहीं होगा, वो सिर्फ प्री एनेस्थीसिया फिटनेस के लिए ऐड होगा। अच्छा, वो एनेस्थीसिया फिटनेस के लिए। आप एनेस्थीसिया फिटनेस अभी क्यों करवाना चाह रहे हो? व्हाट यू आर प्लानिंग फॉर? अभी 16 हफ्ते की उसकी प्रेगनेंसी है, आप एनेस्थीसिया फिटनेस क्यों करवाना चाह रहे हो? अभी 16 हफ्ते की प्रेगनेंसी पे एनेस्थीसिया फिटनेस का क्या जस्टिफिकेशन है? मैडम इसको एग्जामिनेशन अंडर एनेस्थीसिया करेंगे। अच्छा, उसके लिए तो उसके लिए एक्सपेरिमेंट जरूरत होती है, ईयूए के लिए जरूरत होती है। यंग एज पेशेंट है, 25 ईयर्स ओल्ड पेशेंट है, एक्सरे चेस्ट है, रेडिएशन एक्सपोजर होता है। नहीं करते अव्वल तो वैसे रेडिएशन एक्सपोजर विद वन एक्सरे चेस्ट भी आपको पता होना चाहिए कि कितने मिली रेड्स का एक्सपोजर होता है उसमें और कितना रेडिएशन एक्सपोजर जो है वो सेफ होता है। मैम अगर शील्डिंग के साथ करते हैं तो 0.005 मिली गाय का एक्सपोजर होगा और वो इतना डेंजरस नहीं। अच्छा ठीक है, लेकिन देखो एक तो है जो चाहे मिनिमल एक्सपोजर भी है बट स्टिल यू हैव टू नॉट बी किसी चीज का हो तो फिर भी आपने उसको उसकी जस्टिफिकेशन देनी होती है। एंड एमआरआई पेल्विस इज फॉर स्टेजिंग, हाउ इसका कैसे पता चलेगा?
अगर मैं ये कहूँ कि आप इसका EUA करोगे स्टेजिंग के लिए, तो उसमें MRI का रोल क्या होगा, कहाँ पे होगा? मैम आफ्टर EUA, आफ्टर EUA. अच्छा, कैसे ये स्टेजिंग में कैसे हेल्प करता है? What information you gain on EUA and how and what information MRI adds to that staging process? Ma'am, while examination of this patient under anesthesia, I can see what is the extent of the lesion, and also if the patient has bowel and bladder complaints, I can go for cystoscopy and proctoscopy. And after this, I will confirm my findings, which have been done by examination under anesthesia by imaging technique, that is MRI, to look for that will further confirm my findings. Okay. अब अगर MRI मैं कहूँ कि इसको ऐड करोगे इसमें along with the EUA, तो इसमें सिस्टोस्कोपी और प्रोक्टोस्कोपी का कोई रोल रह जाता है फिर? आपको MRI क्या इंफॉर्मेशन देता है? आई एग्री विद दिस, लेकिन ये है कि MRI आपको क्या इंफॉर्मेशन देता है? अब देखो, एक चीज है कि सिर्फ आप ये कह देती हो कि मैंने MRI करना है अलोंग विद EUA, एग्रीड, लेकिन आप जो चीजें गेन करते हो ऑन EUA, यानी जो इंफॉर्मेशन आपको मिलती है, आपने रिलीजन देखी, उसको उसकी एक्सटेंट देखी, आपने पैरामीट्रियल इन्फिल्ट्रेशन देखी, जो अब जाहिर है प्रेगनेंसी में बहुत सारी फिजियोलॉजिकल चेंजेस ऑफ प्रेगनेंसी की वजह से बहुत सारी चीजें वेरिएबल हो जाती हैं, उसमें एड अप हो जाती हैं, जो एक्चुअली उस स्टेजिंग का हिस्सा भी नहीं होती. लेकिन MRI आपको क्या एडिशनल इंफॉर्मेशन देता है उस स्टेजिंग प्रोसेस को हेल्प करने के लिए? मैम तो ये लिफ नोड स्टेटस बताएगा, जिससे आपको इन्वेजन पता लगेगा. क्या चीज मैम? एक तो ये लिफ नोड स्टेटस बताएगा, दूसरा ये सॉफ्ट टिश्यू के बारे में बताएगा. वन थिंग, लिफ नोड स्टेटस आपको बिल्कुल उस पे पता चल जाएगा, और मैडम सॉफ्ट टिश्यू इन्वॉल्वमेंट. सॉफ्ट टिश्यू, कौन सी सॉफ्ट टिश्यू इन्वॉल्वमेंट? मैम लाइक ब्लैडर है, बाउल इन्वॉल्वमेंट उसकी हुई है, ब्लैडर रेक्टम इन्वॉल्वमेंट, वहां पे जो इन्वेजन है वो आपको बिल्कुल पता चल जाएगी. क्योंकि देखो, जब आप सिस्टोस्कोपी करते हो, प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरीमिया जो नॉर्मल होता है, दैट कैन बी सिमुलेटेड विद द इन्वेजन चेंजेस, तो उसमें आपको फॉल्स पॉजिटिव मिल जाता है. बट इट वेरी प्रिसाइसली टेल यू के म्यूकोजल इन्वॉल्वमेंट या उसके सिरोजल इन्वॉल्वमेंट ऑफ, यानी उसके जो फैट टिश्यू प्लेन्स होते हैं बिटवीन द टू ऑर्गन्स, वो कितने को इन्वॉल्व हैं. ठीक है, उसमें लिम्फोवेस्कुलर इन्वेजन भी आपको पता चल जाती है, नोडल स्टेटस भी पता चल जाता है, इन्वेजन स्टेटस भी पता चल जाता है. ठीक है, ये वो चीजें हैं जो कि MRI के साथ आप कर सकते हो, बिकॉज इन MRI देयर इज नो रेडिएशन एक्सपोजर, सो सेफ टू डू इन प्रेगनेंसी. लेकिन अब जो लेटेस्ट स्टडीज हैं वो ये साबित करती हैं कि अगर ये थोड़ा सा फर्ज किया ये होता सेकेंड ट्राइमेस्टर में और ऑनवर्ड, तो फिर ये ऑल्फैक्टरी चेंजेस भी कर सकता है बच्चे में, यानी डेफनेस भी कर सकता है ये जो MRI है. मोर ओवर, बाज दफा बेबी की मूवमेंट जो है उसमें जो कम छोटी सी जो इन्वेजन होती है, जैसे अगर स्मॉल सब सेंटीमीटर लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट है, तो वो मिस हो सकती है, क्योंकि उसमें बेबी की जो मूवमेंट है वो बाज दफा छोटी इन्वेजन्स को निगेट कर देती है, यानी वो हमें डिटेक्ट नहीं होती, उसमें चेंजिंग फील्ड इतना चेंज होता रहता है ड्यू टू फीटल मूवमेंट. तो ये वो हैं जो कि इसके वेरिएबल्स हैं, और ये सारी चीजें इसमें होगी. MRI का कह रही है जी, MRI का कह रही है जी. जी जी, क्या पूछा आपने मैम? ये जो आपने फीटल मूवमेंट्स का बताया और इसकी वजह से मिसिंग लीजन हो सकता है, MRI का बता रही है ना? MRI का ही मैं बता रही हूँ, क्योंकि सीटी तो हम और... नहीं करते, सीटी तो हम नहीं करते, सीटी में तो रेडिएशन मैम प्लीज सिस्टोस्कोपी का भी आपने जो एक बताया था उसका फ्लॉ. सिस्टोस्कोपी में ये होता है ना कि जैसे हाइपरिमिक चेंजेस ड्यू टू प्रेगनेंसी इटसेल्फ, सारा ब्लड फ्लो इंक्रीज हुआ है एंड द ब्लैडर इज अफेक्टेड सिमिलरली, तो हाइपरीमिया जो है दैट कैन बी सिमुलेटेड विद द इन्वेजन चेंजेस. यही वजह है कि जब हम सर्वाइकल स्क्रीनिंग करते हैं तो उसमें भी फॉल्स पॉजिटिव काफी हद तक आ जाते हैं, क्योंकि उसमें सारी जो नॉर्मल फिजियोलॉजिकल सर्वाइकल चेंजेस हैं उससे फॉल्स पॉजिटिव आने का रिस्क होता है, इवन इन द सर्वाइकल स्मियर्स. अब लेकिन बहरहाल टिल डेट हम EUA को कंबाइन करेंगे विद द MRI फॉर द स्टेजिंग प्रोसेस.
ठीक है, तो इसको इसको हमने ये हमारा स्टेजिंग प्रोसेस की टेक्निक्स होंगी। अब इसके अब इसमें आप एक काउंसलिंग कैसे करोगे? नाउ वी कम टू द नेक्स्ट सेक्शन ऑफ सीटी। इसमें सीटी एब्डोमिन नहीं करेंगे, डिस्टेंट मेटास्टेसिस या लिम्फ नोड्स नहीं, उसमें जो डिस्टेंट, देखो अगर हमें प्राइमरीली अगर एमआरआई पे या हमें उस पे उसके साथ ईयूए पे अगर हमें स्टेज ऑफ द डिजीज लगती है बियॉन्ड स्टेज 2A, तो फिर हमने डिस्टेंट मेटास्टेसिस को भी रूल आउट करना होता है, और डिस्टेंट मेटास्टेसिस को रूल आउट करने के लिए सीटी विल बी द चॉइस। एक मिनट बेटा मैं जरा फोन सुन लूं। हेलो, हाँ जी बसराम जी, जी जी हाँ जी हाँ जी बताइए। अच्छा हाँ वो तो, हाँ वो तो था ही, ठीक है ठीक है। अच्छा ठीक ठीक, नहीं नहीं वो तो कल कल, हाँ ठीक है ठीक है, बिल्कुल ठीक है, चल ओके ना। अच्छा तो उस सूरत में अगर हमें ये स्टेज 2 से बियॉन्ड लगती है ऑन ईयूए एंड ऑन दिस एमआरआई, ठीक है, एमआरआई इज फॉर नोडल स्टेटस, क्योंकि नोडल स्टेटस को देखने का हमारे पास और कोई तरीका नहीं, या तो हम बायोप्सी लें या फिर हम इसमें एमआरआई करें, एंड एमआरआई इज सेफ ऑप्शन इन प्रेगनेंसी। तो एमआरआई और ईयूए पे अगर हमें एक एडवांस्ड स्टेज लगती है तो फिर हमें डिस्टेंट मेटास्टेसिस से कंसर्न होता है। डिस्टेंट मेटास्टेसिस आर बेटर डिटेक्टेड बाय सीटी। अब सीटी जो हमने करना होता है वो सीटी डेफिनेटली फिर हमें शील्डिंग के साथ करना पड़ता है। अब एक चीज है जो स्ट्रांगली इंडिकेटेड है, उसके रिस्क और बेनिफिट दोनों हैं। बेनिफिट ये कि हमें उसमें डिजीज का स्टेटस पता, स्टेज पता चल जाएगी, क्योंकि जो प्रेगनेंसी में इसकी मैनेजमेंट है दैट डिपेंड्स अपॉन द स्टेज ऑफ द डिजीज नंबर 1 एंड द स्टेज ऑफ द प्रेगनेंसी नंबर 2। प्राइमरीली इट विल बी द स्टेज ऑफ द डिजीज। अगर तो बहुत थोड़ा सा डिफरेंस है ऑन द डिटेक्शन ऑफ द डिजीज एंड अटेनिंग द फीटल मैच्योरिटी, फिर उसमें तो 2-4 हफ्ते वेट करने में कोई हर्ज नहीं है। बट इफ डिटेक्टेड इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर और पेशेंट एडवांस्ड स्टेज में है, तो फिर उसको कैरी ऑन करना विद द होल प्रेगनेंसी विल बी एन अनवाइज डिसीजन, अनलेस द पेशेंट स्ट्रांगली एडमिट उसके फेवर में हो। अब ये डिस्टेंट मेटास्टेसिस को डिटेक्ट करना विल डिटरमिन द टाइप ऑफ द ट्रीटमेंट ऑल्सो, ठीक है। तो इसलिए जो है वो इसमें हम फिर सीटी करेंगे विद द शील्डिंग, क्योंकि उसमें रिस्क होगा लेकिन उसके बेनिफिट ज्यादा हैं। तो ये तो है सीटी का रोल फॉर डिटेक्शन ऑफ द डिस्टेंट मेटास्टेसिस, ठीक है। अब हम आते हैं सारा, मैम आपने 2A के बताया, हाँ जी मैं स्टेज टू से बियॉन्ड जिसमें लिम्फ नोड्स इन्वॉल्वमेंट बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि उसके बाद 2 के बाद तो 3 भी आ सकते हो सकती है, 4 भी हो सकती है, ठीक है। 4 में तो बिल्कुल सारे डिस्टेंट मेटास्टेसिस होते हैं ना, 3 में पेल्विक साइड वॉल्स तक मेटास्टेसिस चले जाते हैं और लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट काफी हो जाती है, पैराओर्टिक तक इन्वॉल्व हो सकते हैं। और स्टेज 4 जो है वो ओवरऑल अगर हम बात करें तो ये डिस्टेंट मेटास्टेसिस वाली स्टेज होती है। तो उसमें लेकिन ये है कि अब हमने पेशेंट, हमारे पास 16 हफ्ते की प्रेगनेंसी है, अब हम इसको डिफरेंट स्टेजेस के हिसाब से हम कर सकते हैं कि इस स्टेज पे अगर ये हुई तो क्या करेंगे या उस स्टेज पे हुई तो क्या करेंगे। ये ही हमारा इसमें मेन एम ऑफ जो इसमें होगा डिस्कशन का, वो यही होगा। और इसमें अब हम आते हैं सारा की तरफ वापस, कि काउंसलिंग आप क्या करोगे? Yes, ma'am. I will counsel a patient regarding the diagnosis like a breaking bad news in an empathetic way in the presence of her some relative, and then explain her the management options, its pros and cons. I explain her that a team of doctor will be involved in the care of this patient, including me as a gynecologist, gynecologist, histopathologist, imaging doctor, senior midwife, and the counselor. All of these doctors will be taking care of this patient. And then, as I have already asked the patient fertility wishes, if the patient gave me consent, I will further proceed and I will explain her that the treatment option for this patient, the best is to undergo for the radical hysterectomy with the fetus in situ, plus bilateral salpingectomy and the bilateral lymph node dissection, as her life is more important as compared to her children, because she is already, she is para 5. So after explaining her, and then I will explain her that this procedure will be carried out under general anesthesia, and under anesthesia, this surgery will be carried out. There is a risk of injury to the nearby visceral.
काउंसलिंग कर रहे हो ना, काउंसलिंग आप इसकी कर रहे हो, ठीक है। काउंसलिंग में आपने पूरा सर्जरी का प्रोसेस, आप सिर्फ ये बताओगे अगर आपके ख्याल में सर्जरी है उसकी ऑप्शन है। बेसिकली यू विल टेल हर द ऑप्शंस कि इसमें अब ये जो है, अब बाय दैट टाइम बाय काउंसलिंग, जब काउंसलिंग के स्टेज पे आप पहुंचती हो तो आपकी प्रीलिमिनरी चीजें पूरी हो चुकी होती हैं। स्टेज में नॉट बी डिटेक्टेड एट दैट टाइम, लेकिन जो आपको एग्जामिनेशन पे लगता है या जो जो प्राइमरी इसके MRI या उस पे हुआ हुआ ये जो अल्ट्रासाउंड पे जो है, वो कुछ आपको एक्सटेंट ऑफ डिजीज अंदाजा हो ही जाता है। बट नाउ बाय दिस टाइम बाय द काउंसलिंग टाइम आपको डिजीज की टाइप पता है, इसका इम्पैक्ट क्या है प्रेगनेंसी पे, इसके पॉसिबल ऑप्शंस ऑफ ट्रीटमेंट क्या है, ये सारी चीजें आपने उसको बताना है। उसकी फर्टिलिटी डिजायर, अब 25 साल की वो खातून है और ये 5 बच्चे उसके हो भी गए और ये छठा है उसका, तो उसमें उसकी फर्टिलिटी डिजायर, आई डोंट थिंक शी विल बी इंटरेस्टेड टू हैव मोर चिल्ड्रन, लेकिन एनी वे यू डोंट नो, तो उसमें फर्टिलिटी डिजायर तो फिर भी आपने उसकी पूछनी होती है। एंड द पॉसिबल ट्रीटमेंट ऑप्शंस, ठीक है, पॉसिबल ट्रीटमेंट ऑप्शंस अकॉर्डिंग टू हर जो स्टेज ऑफ डिजीज है वो कुछ मैंडेटरी हो जाती हैं। उसमें फिर आपने पेशेंट को ये बताना होता है कि ये स्टेज है, इस पे हम यही ट्रीट कर सकते हैं, और अगर वो कंटिन्यू वांट टू कंटिन्यू विद द प्रेगनेंसी तो फिर उसमें हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं। तो ये सारी चीजें हैं जो इसमें हमने उसकी काउंसलिंग में बतानी होंगी, फिर उसका इम्पैक्ट या उसका जो ऑनवर्ड उसके ये सारी चीजें हैं जो इसको हम कह सकते हैं कि प्रोग्रेशन ऑफ द डिजीज अकॉर्डिंग टू द स्टेज, वो भी आपने उसको बतानी होती है। तो इसलिए जो है वो आपने ये काउंसलिंग में ये सारी चीजें आप भी शामिल करोगे। नाउ कमिंग टू द फाइनल प्लान ऑफ मैनेजमेंट, अब इसमें फाइनल स्टेज अभी तक हमें नहीं पता कि ये क्या है, अब फाइनल प्लान ऑफ मैनेजमेंट है। बाकी कोई मेटास्टेसिस मिली है तो उसकी सिर्फ सर्विक्स पे एक लोकलाइज्ड लीजन है 2-3 सेंटीमीटर जो कि स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा बायोप्सी कंफर्म हो चुकी है। क्योंकि देखो सिर्फ 2-3 सेंटीमीटर की लीजन का होना ही स्टेज के लिए काफी नहीं होता, 2 सेंटीमीटर की लीजन तो स्टेज 2A में भी हो सकती है, ठीक है, स्टेज 2B में भी हो सकती है, लेकिन उसके साथ कुछ और एडिट चीजें हो जाती हैं। तो चूंकि इसमें कोई विजाइनल इन्वॉल्वमेंट नहीं है, स्टेज 1 में एक्सक्लूसिवली कन्फाइंड टू द सर्विक्स, तो इसलिए सिर्फ उसका साइज थोड़ा सा माइक्रो इन्वेजन की डेप्थ फर्क हो सकती है, इसमें जो साइज ऑफ लीजन है वो फर्क होता है, तो इसमें लेस देन 2 सेंटीमीटर भी हो सकती है, मोर देन 2 सेंटीमीटर भी हो सकती है। तो इसमें स्टेज 1B2 के हिसाब से अगर ऑलरेडी आपको पता है तो फिर आप काउंसलिंग उसके हिसाब से करोगे, ठीक है। अब स्टेज 1B2 को का अब यहां तक डायग्नोसिस हमारा कंप्लीट हो गया, अब आपने इसको फर्दर प्रोसीड कैसे करना है मैनेजमेंट वाइज। I will consult patient as there are 2 options, but the best option for this patient is to undergo for the surgery that includes radical hysterectomy, bilateral salpingectomy, and the bilateral lymph node dissection. But if the patient still forcing me that she does not want to cancel, again I will consult myself, involve my seniors and the advisory committee of the hospital to consult this patient. If she is still resistant to this, then I can give her the option for neo joint chemotherapy. And before this, I will as the lymph node status is negative, then I can give her the option for neo joint chemotherapy and delay the treatment after delivery. Lymph node status iska negative tha according to MRI. Aisa hi hai na? Haan, theek hai. Yes, ma'am. Toh isme ab jo basically ab 16 hafte ki pregnancy hai, agar suppose patient aap pe chhod deti hai. Patient doesn't have any idea ke isme how to proceed further. She is a bit scared of the disease and she wants to get rid of it because already she has 5 children. तो लेकिन पेशेंट कहती है कि अब बच्चा 16 हफ्ते का है तो इसमें आप जो बेहतर समझें, तो इसमें व्हाट यू विल ऑप्ट फॉर हर इफ द पेशेंट लीव दिस डिसीजन अप टू यू। क्योंकि देखो अगर तो पेशेंट कहती है कि नहीं मैंने इसको कंटिन्यू करना है, जो मेरा ख्याल है कि जरा लेस लाइकली है ऑन द एंड ऑफ पेशेंट, क्योंकि पैरा 5 है और ये उसका छठा बच्चा, आई डोंट थिंक शी विल बी मच इंटरेस्टेड टू कैरी ऑन विद दिस, बट स्टिल उसमें एक ऑप्शन हमारी हो सकती है। लेकिन अगर पेशेंट आपके ऊपर छोड़ देती है और वो, या फिर वो अगर कहती है कि मैंने इसको कंटिन्यू करके तो फिर उसके बाद करें, तो फिर उसमें आपकी रिजीम क्या होगी? मैम आई विल गो फॉर द रेडिकल हिस्टेरेक्टमी विद फीटस इन सीटू
प्लस बायलेटरल सल्पिंजेक्टमी एंड बायलेटरल लिम्फ नोड डिसेक्शन. लिम्फ नोड डिसेक्शन तो डिपेंड में करते हैं. लिम्फ नोड डिसेक्शन कहाँ कहाँ की? इफ इफ ऑन एमआरआई लिम्फ नोड स्टेटस इज नेगेटिव तो फिर आप लिम्फ नोड डिसेक्शन क्यों करना चाह रही हैं? मैम दिस इज द रिस्क ऑफ स्प्रेड. लेकिन अभी तक तो लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट नहीं है. लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट तो अभी तक नहीं है एमआरआई पे. एमआरआई का मकसद ही ये था कि हम देखें कि लिम्फ नोड जो है वो इन्वॉल्वमेंट है या नहीं है. तो वो तो नेगेटिव था. लिम्फ नोड स्टेटस इज नेगेटिव. देखो इसको बहुत अच्छा जस्टिफाई नहीं. ठीक है आपने एमआरआई पे देख लिया लेकिन एमआरआई 100% कंक्लूसिव तो नहीं होता. इसका बहुत अच्छी जो जस्टिफिकेशन बनती है वो ये अगर आप इस चीज को याद कर लें कि स्टेज वन ए में लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट कितनी होती है, स्टेज वन बी में लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट कितनी होती है, स्टेज टू ए टू बी एन ऑनवर्ड सब चीजों में लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट कितनी होती है, उसके हिसाब से फिर आप जस्टिफाई कर सकती हो कि एज इन दिस डिजीज वन बी टू में लिम्फ नोड इन्वॉल्वमेंट कितनी होती है. So despite having the negative lymph node status on MRI, I will go for the lymph node dissection या lymphadenectomy. और वो कौन सी lymph node involve जो remove करनी होती है ये फिर आपको further आपकी एक reinforcing statement बन जाएगी. क्योंकि as the stage advances, lymph node involvement बढ़ती जाती है and the minimum is with stage 1A1, less than 1%. उस पे जरूरत ही नहीं है. तो और दूसरी चीज ये कि अगर आप लिम्फ नोड डिसेक्शन ना भी करें तो हाउ यू कैन कॉम्पनसेट इट आफ्टरवर्ड. इसको इसमें और अल्टरनेटिव क्या होते हैं मैम? आफ्टर द सर्जरी डिपेंडिंग अपॉन द हिस्टोपैथोलॉजी रिपोर्ट एंड इफ द लिम्फ नोड्स एट लीस्ट की बायोप्सी ले सकते हैं और उसके बाद डिपेंडिंग अपॉन द रिपोर्ट आई ले सकते हैं. एट लीस्ट आप बायोप्सी ले सकते हैं और अगर बायोप्सी पे पॉजिटिव आ जाता है यू आर ओवर विद द सर्जरी फिर उसको कैसे हम करेंगे मसले को हल? मैम पोस्ट ऑप रेडियोथेरेपी विल बी गिवन टू दिस पेशेंट कीमो रेडिएशन. यस ठीक है कीमो सेंसिटाइज करके फिर उसके बाद हम रेडियोथेरेपी के साथ उसको करते हैं. एंड रेडियोथेरेपी एंड कीमोथेरेपी की जो कीमो रेडियो कहलाती है ये यूजुअली एक पोस्ट ऑपरेटिव कॉन्कॉमिटेंट थेरेपी बन जाती है आफ्टर स्टेज 2A. उसमें मैंडेटरी बल्कि हो जाती है लेकिन इससे पहले डिपेंड्स अपॉन द लिम्फ नोड स्टेटस. रादर अब इसको थोड़ा सा मजीद वो ब्रीफ कर दिया गया है टू स्टेज 1B2 तक कि उससे पहले पहले जो है वो हम जो है वो उसमें कर सकते हैं विदाउट कीमो रेडियोथेरेपी. ठीक है लेकिन उसमें लिम्फ नोड स्टेटस हमें बहुत अच्छी तरह पता होना चाहिए बाय लिम्फ नोड बायोप्सी मोर प्रिसाइसली. एमआरआई पे चीजें मिस हो सकती हैं. ठीक है तो इसमें ये हो गया. ठीक है लिम्फ नोड डिसेक्शन. अब सपोज पेशेंट लीव्स इट टू जो हम पहले सवाल कर रहे थे कि इसमें पेशेंट आपके ऊपर डिसीजन छोड़ देती है तो फिर आप क्या करोगे? व्हाट इन योर ओपिनियन क्या इसमें डिजीज के एडवांस प्रोग्रेशन होने का रिस्क है विद द एमआरआई स्टेटस? हां जी मैम पेशेंट इज ऑलरेडी डायग्नोस्ड in stage 1B2 and there is a risk that as I have only performed MRI and clinical examination maybe the lymph nodes are involved so it is better for this patient to undergo surgery because the patient is young so best option and the gold standard is to undergo surgery. ये एक final management है basically क्योंकि जो आप पे suppose कोई ऐसी condition हो जिसमें patient gravida 2 है para 1 है उस तरह की situation हो तो फिर आपके पास option new adjuvant therapy की होती है chemotherapy की होती है. लेकिन new adjuvant chemotherapy का role सिर्फ उस treatment को delay करने की हद तक होता है या फिर बाज दफा जो advanced disease होती है उसको थोड़ा सा मैस रिडक्शन की हद तक यानी वो मैस को जैसे हम ओवेरियन एडवांस्ड ओवेरियन मेलिग्नेंसीज में करते हैं कि पहले आप हिस्टोपैथोलॉजी को सेट करते हो फिर उसके बाद आप कीमोथेरेपी देते हो. कीमोथेरेपी के बाद जब मैस का साइज रिड्यूस हो जाता है वेस्कुलैरिटी कम हो जाती है तो उसमें सर्जिकल मॉर्बिडिटी एंड द एसोसिएटेड एक्सटेंट ऑफ सर्जरी बेसिकली रिड्यूस हो जाती है. तो यही चीज अप्लाई होती है सर्वाइकल सीए पे भी कि अगर आपने न्यू एडजुवेंट थेरेपी देनी है तो उस when the patient wishes to continue with the pregnancy and you want to delay the
फाइनल ट्रीटमेंट जो इसकी है ही रेडिकल हिस्टेक्टमी, तो इसलिए फाइनल ट्रीटमेंट जो है वो इसकी वही है, लेकिन उस टाइम को गेन करने के लिए टिल द फीटल मैच्योरिटी, मिनिमम फीटल मैच्योरिटी इज अचीव्ड, जो कि इंडिविजुअलाइज केस के हिसाब से होगा, स्टेज 1B2 है, इसको हम न्यू एडजुवेंट थेरेपी देके फिर उसके बाद उसको कुछ डिले करके फिर उसके बाद हमने इसको सेक्शन के जरिए निकालना है बच्चा, और उसको हम फिर रेडिकल हिस्टेक्टमी को प्रोसीड कर जाएंगे। एक्सक्यूज मी मैम, मैम ये जो हमारा एक डॉग आर्टिकल आया उसमें 1B2 में ना और लेस देन 22 वीक्स के स्टेशन के ऊपर दो ऑप्शंस उन्होंने दी हुई है, एक पेल्विक लिम्फ नोड डिसेक्शन है ठीक है और लेप्रोस्कोपिक, और सेकंड में उन्होंने न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी की बात की है, और उसके बाद फिर वो कहते हैं ये बिल्कुल एक एप्लीकेबल चीज है और ये एप्लीकेबल ये प्रैक्टिकल है कि आप उस तरह से सर्जरी, बेसिकली जो सबसे ज्यादा जरूरी होता है ना वो होता है सेंटिनल लिम्फ नोड बायोप्सी को लेना। सेंटिनल लिम्फ नोड बायोप्सी जो है, सेंटिनल लिम्फ नोड जो है वो हर हर ऑर्गन की मेलिग्नेंसी के हिसाब से फर्क होता है, यानी सेंटिनल लिम्फ नोड वो है जो वो वाली लिम्फ नोड जो सबसे पहले ड्रेन करती है मेलिग्नेंट सेल्स को। तो इन केस ऑफ सर्वाइकल सीए इट विल बी द ऑब्टूटेटेड लिम्फ नोड्स एंड द कॉमन आइलियक लिम्फ नोड्स, तो आप उसको उस तरह से सर्जरी करके निकाल नहीं सकते हो, तो लेप्रोस्कोपी इज द सेफेस्ट ऑप्शन इफ यू कैन डू इट, और क्योंकि फाइनल देखो कंफर्मेशन उसी पे ही होगी। अगर लिम्फ नोड नेगेटिव हो तो फिर आप उसमें नियो एडजुवेंट थेरेपी के साथ आगे चल सकते हैं, बट सपोज इफ इट टर्न्स आउट टू बी लिम्फ नोड पॉजिटिव जो आपने लेप्रोस्कोपी से ली, देन व्हाट? पेशेंट सपोज प्राइमरी पैरा है या ग्रेविडा 2 पैरा 1 है तो उसमें तो वो डीओपी कहते हैं ना, उस सूरत में तो वो डीओपी है, लेकिन भी ऐसे केसेस में न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी का रोल आ जाता है, रोल है ठीक है, उसके उसके उसका रोल फिर भी रहेगा कि उसमें कम से कम मिनिमम एफर्ट्स किया कि बिल्कुल ही फर्स्ट ट्रेमेस्टर में है तो वहां पे टीओपी करो और उसको प्रोसीड कर जाओ रेडिकल हिस्टेक्टमी पे। बट सपोज शी इज इन द मिड ट्रेमेस्टर, शी इज इन द सेकेंड ट्रेमेस्टर, और ये अब जैसे 16 वीक्स पे वो बिल्कुल ही दरमियान वाली चीज है, तो उस सूरत में आपने जो है वो इसको 12 हफ्ते तक आगे ले जा सकते हो विद द न्यू एडजुवेंट थेरेपी। उसमें आप लिम्फ नोड पॉजिटिव होने की सूरत में भी, बट रिस्क ऑफ प्रोग्रेशन विल स्टिल बी देयर, लेकिन जो एक स्टेज से दूसरी स्टेज तक की प्रोग्रेशन है वो कितनी को फास्ट फॉरवर्ड हो जाती है प्रेगनेंसी में, क्या इसका कोई रोल है? मैम नहीं, प्रेगनेंसी में उससे ऐसे छिड़वा सकते हैं कि प्रेगनेंसी का ऐसा खुद होना, प्रेगनेंसी में नहीं होती, और हम आम तौर पे प्रेगनेंसी ना होने के बावजूद भी, मतलब जब पेशेंट नॉन प्रेग्नेंट होता है तो हमारी ये चीज होती है कि इसमें लिम्फ नोड पॉजिटिव है, प्रोसीड फॉर दैट। बट इन प्रेगनेंसी सपोज यही पेशेंट प्राइमरी पैरा होती तो हमने तो रेडिकल हिस्टेक्टमी पे चले जाना है, तो इसलिए जो है वो उसमें न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी का रोल फिर भी रहेगा इन दैट केस। इस केस में नहीं रहेगा कि ऑलरेडी पेशेंट इज पैरा 5, चाहे पेशेंट डिजायर्स सो, अगर उसकी डिजायर है भी कि मैं इसको कैरी ऑन करूं, छठा बच्चा है उसका, तो इस केस में नहीं। सो एवरी केस हैज टू बी इंडिविजुअलाइज्ड। मैं बस इतना क्वेश्चन पूछा था कि हमने पेल्विक लिम्फ नोड डिसेक्शन भी एग्जाम में बात कर ली, हमारे सेटअप में होता है लाइक एग्जामिनर अगला ये पूछने के भी कैसे करोगी, या हमारे पर हमने फिर ये ऑप्शन देनी है कि नहीं, बस ये पूछना था क्वेश्चन मैंने। देखो यही मैंने सवाल इनसे पूछा था कि लिम्फेडेनेक्टमी के साथ सर्जिकल मॉर्बिडिटी बढ़ जाती है, और प्रैक्टिकली भी मैंने देखा है कि लिम्फ नोड जो 2 सेंटीमीटर से कम की लिम्फ नोड होती है वो बार दफा आपको सर्जिकली पेल्पेबल भी नहीं हो रही होती, आप उसको फिंगर से पल्पेट भी नहीं कर सकते, इतना लूज एरियोलर टिश्यू अराउंड है, और इतना बाकी जो वो एरियोलर टिश्यूज होते हैं वो भी उसके साथ आपको फील भी नहीं होता। तो प्रैक्टिकली इट इज अ डिफिकल्ट थिंग, ये सिर्फ ऑन्कोलॉजिकल सर्जन ही कर सकते हैं, इधर यू रेफर द केस टू देम जो कि इसको लिम्फेडेनेक्टमी अप्रोप्रिएटली करें, और यू कैन डील इट विद लेटर ऑन विद द कीमो रेडियो, वो भी तो एक तरीका होता है उसको मैनेज करने का, ठीक है? तो लिम्फेडेनेक्टमी इज द बेस्ट थिंग टू डू, यूके में होती है, ऑन्कोलॉजिकल सर्जन ही होते हैं, वहां तो पूरी ऑन्कोलॉजिकल रजिस्ट्री बनी हुई होती है, वहां पे हर केस उस रजिस्ट्री में रिपोर्ट होता है और फिर ऑन्कोलॉजिकल सर्जन उसको कर रहे होते हैं। बट हियर एट आवर लेवल जो हम करेंगे, हम लिम्फेडेनेक्टमी तो नहीं करते,
और बहुत दफा इवन जो आम जो जनरल सर्जन है वो भी नहीं कर रहे होते, ये सिर्फ ऑनकोलॉजिकल सर्जन होते हैं. एंड ऑनकोलॉजिकल सर्जन की अवेलेबिलिटी इज अनदर चैलेंज. तो इसलिए इफ फैसिलिटी अवेलेबल बेटर गो फॉर लिम्फेडेनेक्टमी. इसके साथ आप इस तरह की चीज आप लगा सकते हो, कंडीशन लगा सकते हो कि इफ एक्सपर्टीज एंड द फैसिलिटीज आर अवेलेबल देन लिम्फेडेनेक्टमी इज अ बेटर चॉइस टू गेट रीड ऑफ द डिजीज इफेक्टिवली. लेकिन अगर नहीं है तो दिस कैन बी डेल्ट विद बाय पोस्ट ऑपरेटिव कीमो रेडियोथेरेपी. ठीक है, तो इसमें आपने फिर इसको इस तरह से कंडीशन करके बोलो, क्योंकि गाइडलाइन को देखो हम अप्लाई करते हैं लेकिन उनकी एप्लीकेशन इज कंडीशन टू द अवेलेबिलिटी ऑफ सर्टेन फैसिलिटीज इन दैट पर्टिकुलर कम्युनिटी. तो वहां पे हमारी फिर बहुत सारी लिमिटेशंस आ जाती हैं. तो इसको इस तरह से बता देने में सेफ्टी ज्यादा है कि अगर आपके पास अवेलेबल है ऑनकोलॉजिकल सर्जन तो फिर उसमें लिम्फेडेनेक्टमी हमेशा बेहतर होती है. लिम्फ नोड का रिमूवल, सारे का सारा रिमूवल, क्योंकि उसे ट्रीटमेंट होने के कंसाइज करके दोबारा बोल दें जरा. देखो इसमें जो किसी भी मेलेग्नेंट टिश्यू का जो स्प्रेड है वो किस तरह से होता है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से होता है, ब्लड वेसल के थ्रू होता है और लिम्फेटिक स्प्रेड के साथ होता है. अब लिम्फेटिक स्प्रेड एक पोर्ट ऑफ ट्रांसमिशन है जिसको आप ब्लॉक कर रहे होते हो बाय डूइंग लिम्फेडेनेक्टमी, यानी लिम्फ नोड रिमूवल जो है. बाकी ब्लड सप्लाई जो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट है वो तो ऑलरेडी जब आपने उस ऑर्गन को निकाल लिया तो वो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली ही डिसकनेक्ट हो जाता है. बट लिम्फ नोड्स आर स्टिल देयर. अगर आपने फर्स्ट किया यूट्रस को निकाल दिया, रेडिकल हिस्टेक्टमी कर ली, लेकिन वो लिम्फ नोड जिनके अंदर मेलिग्नेंट सेल्स जा चुके हुए हैं वो तो वहीं की वहीं हैं. तो वो मेलिग्नेंट सेल जो हैं वो आगे दिस विल कीप ऑन मेटास्टेसाइज टू द अदर ऑर्गन्स. अगर हम उसको या तो निकालते नहीं है या फिर हम उसको कीमो रेडियो के साथ मैनेज नहीं करते, तो क्योंकि बाकी चीजें तो आपने डिस्कनेक्ट कर दी, ब्लड सप्लाई भी डिस्कनेक्ट कर दिया, उसका डायरेक्ट कॉन्टेक्ट भी आपने डिस्कनेक्ट कर दिया बाय रिमूविंग दैट ऑर्गन. लेकिन लिम्फ नोड को जब तक आप रिमूव नहीं करोगे वो तो वहीं का वहीं रहेगा. सो लिम्फ नोड रिमूवल इफ फैसिलिटीज एंड एक्सपर्टीज आर अवेलेबल दैट इज द गोल्ड स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट. But if not, then it can be dealt with by post-operative chemoradiotherapy. ठीक है, जिसका एक अपना डेफिनेट रोल है और ये आप देते हैं, आप सर्जरी को निकालते भी हैं सारे का सारा टिश्यू और उसके बाद भी आप दे रहे होते हो. तो इसका मकसद यही होता है कि जो लिम्फ नोड्स में इधर उधर जो बाज दफा ऐसी होता है कि लिम्फ नोड एनलार्जमेंट नहीं हुई होती, बट बेसिकली दीज आर हार्बरिंग द मेलिग्नेंट सेल्स इन देम, यानी उनकी एनलार्जमेंट के बगैर भी उसके अंदर मेलिग्नेंट सेल जा चुके होते हैं, जिसको हम इन अदर वर्ड्स या इन कॉमन लैंग्वेज कह सकते हैं माइक्रो इन्वेजन उनकी हो चुकी हुई होती है. तो वो तो किसी भी चीज से डिटेक्ट नहीं हो रहे होते अनलेस उसकी बायोप्सी हम करें, वो तो MRI पे भी नेगेटिव ही आएंगे. तो इस वजह से उसमें फिर कीमो रेडियो देना अगर एक्सपर्टीज अवेलेबल नहीं है तो फिर उस हद तक है. ठीक है, is it clear? Assalamu alaikum ma'am, pregnancy mein radiation de sakte hain kya? Ma'am pregnancy mein chemo radiation de sakte hain? Beta ye 14 weeks ke baad hum de sakte hain, 35 hafte ke baad nahi de sakte, 14 hafte se pehle nahi deni chahiye. 14 hafte se pehle ye disease diagnose ho gaya, the safest option is go for the termination of pregnancy and proceed for the surgery. Aur 14 hafte ke baad hai, 14 hafte se leke 35 हफ्ते तक आप किसी भी टाइम पीरियड पे इफ द पेशेंट विश टू कंटिन्यू विद द प्रेगनेंसी देन द टूल टू बाय टाइम फॉर दैट एंड टू डिले दैट फाइनल ट्रीटमेंट इज टू गिव कीमो रेडियोथेरेपी. डेफिनेटली सॉरी ये न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी. अब जो कीमोथेरेपी है ये दैट इज ड्रग सी कैटेगरी ड्रग, इसमें सी है या डी है इसमें से जरा देख लेना. इसमें जो है वो उसका डेफिनेट इफेक्ट होता है, इसमें प्री टर्म लेबर के चांसेस हैं, IUD के भी चांसेस हैं, इसमें न्यूरो मस्कुलर प्रॉब्लम्स के भी चांसेस होते हैं. बट यू हैव टू एक्सेप्ट ऑल दोस थिंग्स अगर पेशेंट की स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन है टू कंटिन्यू विद द प्रेगनेंसी. सपोज शी इज प्राइमी बेरा प्राइमी ग्रेविटा, तो उसमें आप क्या करोगे, उसके बाद तो उसकी वैसे ही यूट्रस निकल जाएगी.
ऐसी सूरतों में फिर न्यू एडजुवेंट थेरेपी कीमोथेरेपी का रोल आ जाता है, इसलिए फिर उस सूरत में हम दे सकते हैं एक्सेप्टिंग ऑल इट्स साइड इफेक्ट्स। और ये इसीलिए कि हमने फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑर्गेनोजेनेसिस वाली चीज जो है वो हमने बाईपास कर दी, यानी उससे जो टेराटोजेनिक इफेक्ट्स हैं वो वाली चीज किसी हद तक मैनेज हो जाएगी, लेकिन बाद के जो इफेक्ट हैं वो डेफिनेटली उसमें हो सकते हैं, IUGR भी हो सकता है, क्योंकि ये सेल की प्रोलिफरेशन को तो रोकेगा, उसकी हाइपरट्रॉफी हाइपरप्लेजिया को भी रोकेगा, किसी हद तक वो इफेक्ट करेगा। तो इसमें टाइम हाँ जी मैम, मैनेजमेंट के लिए कई जगह पे 16 वीक लिखा हुआ है, मतलब स्टार्ट ऑफ मैनेजमेंट के आपने टर्मिनेट करना है नहीं करना, 16 वीक कहीं लिखा हुआ है, कहीं 20 वीक लिखा हुआ है, प्लीज ये कंफर्म कर दें। नहीं, इसमें इसमें देखो, इसमें जो जनरल रूल होता है ना वो ये कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आप टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी करो और उसमें उसको प्रोसीड कर जाओ फॉर द फाइनल सर्जरी, लेकिन अगर सेकंड ट्राइमेस्टर है तो उसमें आप आगे पीछे जा सकते हो। अगर थर्ड ट्राइमेस्टर में है तो थर्ड ट्राइमेस्टर में तो ऑलरेडी आप मिनिमम 34 वीक्स तक तो लेके जाओ, क्योंकि फिर तो बच्चा ना इधर का ना उधर का, थर्ड ट्राइमेस्टर मीन्स के आफ्टर 30 वीक्स, तो 30 वीक्स से के बाद जो है वो और 2-3 हफ्ते देने में हर्ज कोई नहीं होता, तो वहां पे आप उसको कीमोथेरेपी, हो सकता है आपको कीमोथेरेपी का सिर्फ एक ही शॉट देना पड़े और उसके बाद फिर आप बच्चा सेक्शन के जरिए निकाल लो, एज सुन एज 34 वीक्स की उसकी मैच्योरिटी कंप्लीट हो जाती है। तो इसलिए इसमें इसमें इसलिए कि ये बहुत रेयर चीजें होती हैं जो मेलिग्नेंसी इन प्रेगनेंसी, सर्वाइकल मेलिग्नेंसी तो फिर थोड़ी सी कॉमन है, लेकिन बाकी तो इससे भी कम है। तो इसमें चूंकि ये एक रेयर चीज है, इसमें कोई सेट गाइडलाइन उस तरह से जो है वो बहुत कम होता है कि उसमें वो होम, लेकिन बहरहाल फिर भी इसमें हम ये कर सकते हैं कि इसको जेस्टेशन वाइज एंड स्टेज वाइज दो बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, ड्यूरेशन ऑफ जेस्टेशन, स्टेज ऑफ द डिजीज। स्टेज ऑफ द डिजीज अगर फर्ज किया यही स्टेज जो है ये स्टेज 4 में होता तो फिर तो इसको फिर तो हम इसको पूरे का पूरा प्रोसीड कर जाते स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर इस टेक्निक, ठीक है। और मैडम पहला ट्राइमेस्टर है और स्टेज बहुत अर्ली है फिर। हाँ तो उसमें देखो उसमें फिर स्टेज बहुत अर्ली का क्या मतलब है, अर्ली जो है वो स्टेज 1A1 होगी, उसमें भी आपके पास टाइम है कि इसमें आप जो है वो, क्योंकि ये तो बिल्कुल माइक्रो इन्वेजन वाली स्टेज है जो स्टेज 1A1 मतलब उसमें फिर टर्मिनेशन तो नहीं करनी है, उसमें टर्मिनेशन की जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर पेशेंट यही वाला पेशेंट हो तो आप उससे फिर ऑप्शन डिस्कस फिर भी कर लेते हो, स्टेज 1A1 है उसमें क्या चॉइस, क्या ट्रीटमेंट ऑप्शंस क्या होती हैं, ट्रीटमेंट में फर्टिलिटी प्रिजर्विंग ट्रीटमेंट ऑप्शंस भी होती हैं स्टेज 1A1 में, क्योंकि दैट इज स्टिल माइक्रो इनवेसिव विजिबल बायोप्सी ना। हाँ उसमें कौन बायोप्सी है या लेट्स वगैरह, उसमें डिफरेंट चीजें हैं जो अवेलेबल ऑप्शंस में होती हैं, यानी कंजर्वेटिव सर्जरी, तो फर्टिलिटी स्पेयरिंग ट्रीटमेंट इसमें अवेलेबल होती है। और जैसा कि हम ये कहते हैं कि प्रेगनेंसी उसकी प्रोग्रेशन ऑफ डिजीज को नहीं इतना इफेक्ट नहीं करता, लेकिन टाइम टू टाइम इसमें स्क्रीनिंग की जरूरत होगी। बायोप्सी हम प्रेगनेंसी में ले सकते हैं टेकिंग केयर ऑफ द ब्लीडिंग रिस्क, उसमें ब्लीडिंग का रिस्क होता है, ये इतनी हाइपर वैस्कुलर सर्वेक्स होती है, तो उसमें फिर हम ये फर्टिलिटी प्रिजर्विंग वाली चीज हम कर सकते हैं। लेकिन 1B2 के हिसाब से फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी करो, और अगर फर्ज किया उसमें जो है वो उसके बाद सेकंड ट्राइमेस्टर है तो फिर उसमें हमने प्रोसीड करना होता है अकॉर्डिंग टू द ये जो है अकॉर्डिंग टू द विशेज ऑफ द पेशेंट, और उसमें उसके हिसाब से उसमें फिर उसका कीमोथेरेपी का भी रोल आ जाता है, और टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के साथ ही प्रोसीड करें हिस्टेक्टमी की तरफ, उन दोनों चीजों का रोल है। और थर्ड ट्राइमेस्टर अगर है तो थर्ड ट्राइमेस्टर में तो आप एक आध कोर्स दो और उसके बाद उसको सेक्शन से बच्चा निकाल लो, बच्चे को दरमियान में फिर छोड़ना मुनासिब नहीं होता, ठीक है। तो ये है इसमें, और इसमें कोई अब क्वेश्चन तो मेरा ख्याल है हमने एट लेंथ तो डिस्कस किया। मैं बस एक क्वेश्चन पूछना था, आपने अभी क्वेश्चन किया था इफ पेशेंट डज नॉट गिव एनी साइन सिम्पटम्स ऑफ मेट्स तो व्हाई विल यू डू चेस्ट एक्सरे, और MRI को तो जो जस्टिफिकेशन मिल गई थी मैम आपने वो जरा जस्टिफाई प्लीज बता दें। देखो उसकी जरूरत तो हमें तब पड़ेगी जब एक तो ये कि स्टेज 1 से आगे की स्टेज है जिसमें डिस्टेंट मेटास्टेसिस होने के चांसेस हैं, बल्कि स्टेज 2 का हमने कहा था कि 2 के बाद ज्यादा ये चांसेस होते हैं, लिम्फ नोड मेटास्टेसिस काफी ज्यादा हो जाते हैं, तो वहां पे टू नो द डिस्टेंट मेटास्टेसिस, फिर उसमें
जो उसमें हमने स्टेज बनाई है, स्टेज फोर में जाके ये लंग के मेटास्टेसिस होते हैं, बट स्टिल इन स्टेज थ्री यू कैन गो फॉर द चेस्ट एक्सरे, उसमें फिर शील्डिंग के साथ आप करोगे, और इफ यू आर प्रोसीडिंग फॉर द फाइनल सर्जरी तो उसके साथ आप करोगे एज अ प्रोसीजर फॉर एनेस्थीसिया फिटनेस, क्योंकि पेशेंट एडवांस्ड मेलिग्नेंसी वाला होगा तो उसमें फिर ये चीजें यंग एज पे भी रिक्वायर्ड होती हैं, एडवांस्ड मेलिग्नेंसी में तो ये जरूरी हो जाती है इवन द पेशेंट इज यंग एज, ठीक है, तो उसमें जरूरत होगी वरना नहीं। ईयूए के लिए भी जरूरत नहीं है। इसमें एक तो है एक एज अ जनरल रूल, जब ये स्टेज वन ए वन अगर बहुत अर्ली में हो तो उसके साथ वी कैन गो अहेड विद द रेस्ट ऑफ प्रेगनेंसी बाय रिपीटेड स्क्रीनिंग्स, ठीक है, उसमें रिपीटेड स्क्रीनिंग कॉल्पोस्कोपी आप करते हैं क्योंकि माइक्रो इन्वेजिव डिजीज है तो उसमें सिर्फ उसकी प्रोग्रेशन को डिटेक्ट करने के लिए स्मेयरिंग और ये सारा जो कॉल्पोस्कोपी है उसके साथ हम कर सकते हैं, अगर जो फॉल्स पॉजिटिव बहुत होते हैं ड्यू टू प्रेगनेंसी चेंजेस इन द सर्विक्स। लेकिन अब ये स्टेज वन बी पे जब हम आते हैं, वन बी वन है या टू है अकॉर्डिंग टू द साइज ऑफ द मैस, फर्स्ट ट्रेमेस्टर टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी एंड द फाइनल सर्जरी, जो सेकेंड ट्रेमेस्टर है उसमें लेस देन 22 वीक्स की बेसिकली उसमें मार्जिन होता है कि 22 वीक्स से कम या ज्यादा, तो 22 वीक्स से अगर ज्यादा है या इवन फर्स्ट ट्रेमेस्टर हैज बीन पास्ड और उसमें फिर टिल द एज ऑफ वायबिलिटी ऑफ द फीटस, जैसे लंग मैच्योरिटी अचीव होना 34 वीक्स तक ही पॉसिबल होता है ज्यादातर, तो और अर्लियर यानी 32 वीक्स पे भी बार दफा यू कैन डिले द फाइनल ट्रीटमेंट विद न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी, ठीक है, उसमें नोडल स्टेटस का जानना बाय एमआरआई और लेप्रोस्कोपी गाइडेड बायोप्सी सेंटिनल लिम्फ नोड बायोप्सी कर देना काफी होता है, अगर वो पॉजिटिव है तो बाकी भी पॉजिटिव होंगी तो वो हम कर सकते हैं, और उसके साथ डिले ऑफ ट्रीटमेंट कर सकते हैं विद डिले ऑफ फाइनल ट्रीटमेंट बाय न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी। इसके दो ही रोल होते हैं न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी के, एक तो प्रेगनेंसी में टू डिले ट्रीटमेंट, और एक एडवांस्ड प्रेगनेंसी में एडवांस्ड डिजीज में जिसमें आपने उसका साइज को रिड्यूस करना होता है, ठीक है, लेकिन ये कि उसको हम प्री ऑपरेटिव कीमोथेरेपी का भी नाम देते हैं, लेकिन न्यू एडजुवेंट इज स्पेसिफिकली फॉर प्रेगनेंसी। फिर जैसे फीटल लंग मेजोरिटी अचीव हो एट अराउंड 34 वीक्स सिजेरियन करें और साथ ही प्रोसीड कर जाएं टुवर्ड्स द फाइनल ट्रीटमेंट, ठीक है, ये है इसमें जो के हम करते हैं। अब इसमें एक और चीज है जो इसी कनेक्शन में मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूंगी कि स्क्रीनिंग ऑफ सर्वाइकल स्क्रीनिंग इन प्रेगनेंसी, पेशेंट सपोज ही पोस्ट पार्टल ब्लीडिंग के साथ आता है और आपको ये सिनेरियो दिया जाता है के पेशेंट की सर्वाइकल एक्ट्रोपी है या सर्वाइकल लीजन है या एक्ट्रोपियन है ऑफ अबाउट 2x3 सेंटीमीटर ऑन द सर्विक्स, हाउ यू विल प्रोसीड? मैम, इफ सर्वाइकल लीजन इज प्रेजेंट इन द प्रेजेंस ऑफ दैट डू वी हैव टू डू द स्क्रीनिंग इन द प्रेजेंस ऑफ लीजन? ठीक है, और इधर उसमें आपका डिफरेंशियल क्या बनेगा, यही पेशेंट है सपोज ये वाला पेशेंट है लेकिन उसमें कोई सर्वाइकल लीजन नहीं है यानी मैस नहीं है, उसमें सिर्फ हमें मिलता है कोई सर्वाइकल एक्ट्रोपी है या एक्ट्रोपियन या हम इसको इरोजियंस भी जो हम आम लफ्जों में कहते हैं वो है कोई 2x3 सेंटीमीटर की विच इज प्रेजेंट ऑन एंटीरियर सर्वाइकल लिप, वो है, और पेशेंट पोस्ट पार्टल ब्लीडिंग की हिस्ट्री है यानी अपेरेंटली वो हमें नहीं पता कि वो लीजन क्या है। What is the differential and how you will proceed for its evaluation? Okay. Madam, it can be a sessile polyp, ectropion, sessile polyp, ectropion, or it can be cervicitis. Polyp कैसे होगा? मैम वो जो sessile होते हैं, बिल्कुल। नहीं बेटा, sessile polyp तो एक चीज है जो हमें पता चल जाएगी। Clinically ये ectropion है बस। Ectropion is one of the diagnoses, लेकिन लीजन है या आप इसको कह लें कि जैसे एक्ट्रोपी होती है या इसमें इरोजन्स आप कह लें, ये वाली चीज है जो हमें आम तौर पे मिलती है देखने को,
वो वाला इट कैन बी ब्राइन अल्सर, इट कैन बी एक्टोपी और इट कैन बी सर्विसाइटिस और इट मे बी ड्यू टू मैम ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ड्यूरिंग रिप्रोडक्टिव चेंजेस समटाइम्स कोलमनर एपिथेलियम दे डू प्रोजेक्ट इनटू द आउटसाइड सो इट मे बी नॉर्मल प्रेगनेंसी चेंजेस और इट कैन बी ड्यू टू एनी सर्वाइकल ट्रॉमा. ठीक है और चलो आप इसकी इवैल्यूएशन कैसे करोगे. ओके मैडम आफ्टर डूइंग हर एग्जामिनेशन बाय सिंपल पर्सपेक्युलम एग्जामिनेशन एंड देन आई विल चेक इधर द पेशेंट इज अप टू डेट रिगार्डिंग हर सर्वाइकल स्मियर्स एंड व्हाट इज द रिपोर्ट. इफ हर सर्वाइकल स्मियर्स हैज नेवर बीन टेकन देन आई विल टेक द सर्वाइकल स्मियर एंड आल्सो टिल द रिजल्ट्स आर अवेलेबल देन आई कैन गो फॉर द कॉल्पोस्कोपी. बेसिकली जो सर्वाइकल स्क्रीनिंग और उसके बाद जो आगे प्रोसीड करने वाला प्रोसेस होता है क्योंकि सर्वाइकल स्मियर आप लोगे फ्रॉम द मार्जिन्स ऑफ दैट लीजन. ठीक है क्योंकि इसमें पॉसिबिलिटी वन ऑफ द पॉसिबिलिटी इज एक्ट्रोपियन जिसमें अंडर इफेक्ट ऑफ हाई ईस्ट्रोजन लेवल्स ड्यूरिंग प्रेगनेंसी द कोलमनर एपिथीलियम और द स्क्वेमा कोलमनर जंक्शन मूव्स आउटसाइड. ठीक है तो उसमें से हम उसके मार्जिन से लेंगे. मार्जिन से इसलिए कि जो उसका ट्रांजिशनल जोन है चेंजेस तो आपको उसी में मिलेंगी बिटवीन स्क्वेमस एपिथेलियम एंड द कोलमनर एपिथेलियम. जो चेंजिंग सेल्स हैं उसी में ज्यादा जो उसमें है न्यूप्लास्टिक चेंजेस सबसे पहले उसी में आती हैं तो वहां से आप उसका स्मेयर लोगे. अब स्मेयर की आगे से आगे डिफरेंट फिर सब ब्रांचेज आ जाएंगी. अब जो स्मेयर लेने के डिफरेंट तरीके हैं उसकी हम डिटेल में नहीं जाते यू ऑल नो दैट. लेकिन उसकी आगे से जो आएंगी उसकी जो है सब वैरायटीज ऑफ द सर्वाइकल स्मेयर इंटरप्रिटेशन के हाई जो है वो उसमें हाई रिस्क सर्वाइकल लीजन आ जाती है या लो रिस्क है या उसमें जो सी आई एन वन या टू थ्री की स्टेज में है उसको वो फिर डिफरेंट आगे से उसकी कैटेगरीज हो जाएंगी और हर कैटेगरी की फिर आगे से अपनी एक डिफरेंशिएशन है. फॉर द लो रिस्क सर्वाइकल लीजन यू कैन गो अहेड आफ्टर रिपीट फॉर रिपीट स्मेयर एंड इफ द स्मेयर रिपीट स्मेयर इज द सेम शोइंग सेम देन यू हैव टू प्रोसीड फॉर द कन्फर्मेशन ऑफ द डायग्नोसिस. और कन्फर्मेशन कैसे होगी बाय टेकिंग बायोप्सी बाय डूइंग कॉल्पोस्कोपी वट एवर इज अवेलेबल. ठीक है तो इसलिए जो है वो इसमें ये चीजें जो है वो आपने इसमें बतानी होंगी अगर इस तरह का कोई केस आ जाता है तो. और अगर हाई रिस्क सर्वाइकल लीजन आ जाती है जो के थोड़ा सा जिसका रिस्क बढ़ जाता है प्रेगनेंसी में ड्यू टू फिजियोलॉजिकल चेंजेस इन द सर्वाइकल एपिथीलियम कि उसमें हाइपरट्रॉफी भी हो रही है हाइपरप्लेजिया भी हो रहा है हाइपर वेस्कुलरिटी भी हो रही है यही वजह है कि कोल्पोस्कोपी पे भी फॉल्स पॉजिटिव आने के बहुत ज्यादा इसमें चांसेस होते हैं. तो उसमें फिर बायोप्सी भी ले सकते हो कोल्पोस्कोपी भी कर सकते हो दो सब चीजें ये हो सकती हैं प्रेगनेंसी में. हाउएवर यू विल डिले द एक्सीजन एंड यू विल डिले द जो उसमें हम क्वाट्री वगैरह क्वाटराइजेशन जो है वो सारी चीजें डिले करोगे आफ्टर द प्रेगनेंसी इज ओवर. ठीक है अब एक जो हमारी अब जो लेटेस्ट जो बेसिकली एसओजीपी की भी रिकमेंडेशन है वो आप सबको पता ही होगी कि इसमें इन व्यू ऑफ द इंक्रीजिंग इंसिडेंट्स ऑफ सर्वाइकल सीए उसमें ये है कि अब हर जगह देखो एचपीवी स्क्रीनिंग अवेलेबल नहीं है दो इट इज द फर्स्ट थिंग टू बी डन. या तो को टेस्टिंग होती है अलोंग विद द स्मेयर या फिर खाली अब सबसे पहले एचपीवी स्क्रीनिंग करके उसका ट्रियाज करते हैं. लेकिन अगर नहीं है अगर किसी का बहुत ही ज्यादा समझें कि सेटअप ऐसा है जैसा कि ज्यादातर अवेलेबल है जिसमें लो रिसोर्स सेटअप की जो हम बात करते हैं वो ये कि आप इसमें विजुअल इंस्पेक्शन विद एसिटिक एसिड करें उसको करें और उसके बाद जो है वो उसको एसिटोवाइट एरियाज को देखें और एसिटोवाइट एरिया को देखने के बाद उसकी कॉटराइजेशन देयर एंड देन करें. This will be just one step approach. क्योंकि बहुत सारे हमारे पेशेंट जो हैं वो फिर दोबारा वापिस नहीं आते they are not compliant. इसलिए जो है वो आपने उसको via screening and do cauterization in the one setting. अब उसमें आपको बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी हिस्टोपैथोलॉजी की जरूरत नहीं है आपको बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी एचपीवी को टेस्टिंग की भी जरूरत नहीं है. अगर चे इसमें होता यह है कि जब आप वाया स्क्रीनिंग करते हो और आप इस पे कॉटराइजेशन करते हो तो कुछ चीजें ओवर ट्रीट हो जाती हैं बट दैट ओवर ट्रीटमेंट इज नॉट दैट बैड एज इज स्किपिंग अ लीजन.
यानी आप एक लिगेंड स्किप कर दें तो उसका ज्यादा नुकसान है रादर देन ट्रीटिंग इट, ओवर ट्रीटिंग इट. तो इसलिए आप जहां भी अपने अपने सेटअप में हो, जहां पे भी लिगेंड देखें और आपको लगे कि ये मरीज फिर कभी नहीं आ सकता या वो लो वो हो, वरना होता यह है कि स्क्रीन करें, ट्रियाज करें, फिर उसके बाद उसको ट्रीट करें. यानी स्क्रीन आपने उसका स्मेर लिया या एचपीवी स्क्रीनिंग में हमेशा एचपीवी टेस्टिंग इज नंबर वन. अगर वो नहीं है तो फिर आप सर्वाइकल स्क्रीनिंग में जाते हो. फिर उसके बाद सर्वाइकल स्क्रीनिंग पॉजिटिव आती है, फिर आप ट्रियाज करते हैं बाय बायोप्सी या फिर कोल्पोस्कोपी से उस पे, या फिर वाया स्क्रीनिंग से भी, वाया से भी कर सकते हैं. ये जो विजुअल इंस्पेक्शन है ना, ये सिर्फ एसिटिक एसिड के साथ ही नहीं होती, ये ल्यूबोल आयोडीन के साथ भी हो सकती है. हमारे वक्तों में तो आयोडीन के साथ भी हम किया करते थे. तो ये उसके और ये विजुअल इंस्पेक्शन कॉल्पोस्कोपी के साथ भी होती है. ये तो ये तीन तरीके हैं उसको देखने के लिए इनको. तो उसके बाद जब ये आइडेंटिफाई हो जाए तो फिर आप उसको ट्रीट करें. और ट्रीटमेंट के बहुत सारे तरीके होते हैं, जिसमें कॉर्न बायोप्सी भी है, जिसमें लेट्स भी है, जिसमें कॉटरी भी करना है, जिसमें कोल्ड कोएगुलेशन भी है. और इनमें कॉटरी की जो डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन है वो ज्यादा होती है. यानी जो आप करते हैं आम जो रूटीन की जो आप जो करते हैं जो कॉटरी जो होती है प्रोब होती है जो आप आम सर्जरी में भी यूज करते हैं, इसके साथ जो है वो डेप्थ तकरीबन 7 मिलीमीटर तक चली जाती है. जबकि क्रायोप्रोब जो है वो तकरीबन 3 to 4 mm तक की लिगेंड को मैनेज कर सकती है. सो दिस इज अगेन अ कंजर्वेटिव अप्रोच टू ट्रीटिंग अर्ली जो प्री इन्वेजिव लिगेंड्स होती हैं उनको मैनेज करने का ये तरीका होता है. ठीक है, तो चलें यहाँ पे अब हम एंड करते हैं. आई होप देयर इज नो मोर क्वेश्चन. उसको 30 वीक्स पे है, उसको न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी का एक कोर्स लगाएं 34 वीक्स पे, सेक्शन करें और साथ ही प्रोसीड कर जाएं रेडिकल हिस्टेरेक्टमी पे. और सर्जरी के बाद उसको फर्दर रेडिएशंस वगैरह दे दें. फिर उसके बाद जो है वो जाहिर है उसमें कीमो रेडियो वगैरह वो सारी तो देनी होती है. थैंक यू. बात है ना कि आपने उसको 34 वीक्स तक ले जाएं, जो बच्चा 30 वीक्स पे पहुंच गया फिर उसको अब 4 हफ्ते की ही बात है ना, आप उस 4 हफ्ते को डिले कर लें विद यूज ऑफ न्यू एडजुवेंट कीमोथेरेपी. थोड़ा सा मैस साइज भी रिड्यूस हो जाएगा, ये सब चीजें हैं. फिर उसके साथ बच्चा निकालें, साथ ही प्रोसीड कर जाए फॉर द सर्जरी. और लेकिन उसके साथ ही अब इस स्टेज पे आके उसके साथ ही प्लेसेंटा को भी भेजें फॉर हिस्टोपैथोलॉजी. यस मैम, बिल्कुल. उसमें मेलानोमा का रिस्क. ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं जो उसमें हो सकती हैं. ठीक है, तो नेक्स्ट आप क्या डिस्कस करना चाह रहे हो अगले सेशन में? मैं जो आपके वीक टॉपिक्स होते हैं ना, आप उन पे फोकस किया करें, जो वीक टॉपिक्स हैं, उसके बाद फिर रूटीन के टॉपिक्स आ जाते हैं. ठीक है, तो इसमें अगर कोई सजेस्ट. हाँ जी मैम, सी मैलिग्नेंट ट्यूमर्स ऑफ द ओवरी. मेलिग्नेंट ट्यूमर, अच्छा इसमें चलो ठीक है. मेलिग्नेंट ट्यूमर जो मैम वुल्वल सी है, वजाइनल सी है मैम, ये वैसे भी अनकॉमन है और आजकल आ भी रहे हैं मैम. हाँ, ये क्वेश्चंस में भी आ सकते हैं वल्वल और वेजाइनल सीए जो है. जी मैम प्लीज. ठीक है, तो वल्वल सीए या फिर ओवेरियन, मेरा ख्याल इसको वन बाय वन कर लेंगे. ठीक है मैम, पहले ओवेरियन कर लेते हैं. चलो ठीक है, ओवेरियन कर लेंगे. चलो ओके, थैंक यू मैम. मैम थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, जजाकल्ला.